Hello guys, good morning. So today is our last day here in South Goa and in Goa. Tomorrow morning we are catching our flight back to Kolkata. So अभी हम उठ चुके हैं जल्दी आज हमने उठ लिया क्योंकि कल रात को तो हम मस्त सो गए थे बहुत आराम से। 4 दिन में लगता है पहली बार हमने इतना लंबा और इतना प्रॉपर नींद लिया। एंड देन अब हम लोग जा रहे हैं ब्रेकफास्ट करने इन अ प्लेस कॉल्ड जर्मन बेकरी और वहाँ से हम लोग जाएंगे पालोलेम बीच। प्लान तो है, देखते हैं क्या है। कल रात को हम लोग गए अगोंडा बीच बट एंट्री नहीं था, मतलब सारे होटल्स और एयरबीएनबीज ने ना बीच एंट्री छेक लिया है काइंड ऑफ, और अपने साइड से ही एंट्री वे दे रहे हैं। तो और पता नहीं अंधेरा भी हो गया था, लोग भी नहीं थे तो हम लोग नहीं जा पाए। सो नाउ विल बी गोइंग टू पालोलेम। वहाँ से वी आर प्लानिंग टू गो टू बटरफ्लाई बीच, ट्रैक करके नहीं बोट से, क्योंकि पैर का हालत पूरा ख़राब है। लेट्स सी। और बारिश भी बहुत हो रही है ना, तो जो ट्रेल है वो भी बहुत मडी है। तो देखते हैं क्या होता है। प्लान के अकॉर्डिंग तो साउथ गोवा में कुछ नहीं जा रहा, बट लेट्स सी हाउ इट गोज। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज डे। एंड इफ़ यू हैवंट सब्सक्राइब टू माई चैनल येट, देन प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड शो अस सम सपोर्ट। Morning and sunshine. Going for breakfast. Last day in South Goa. Another day. We're going to Palolem. It's raining little. That's usual. So we are finally here at the German bakery. Let's see कैसा है. Okay. This is very close to Palolem beach. It's cute. अंदर भी था पार्किंग। सेंट तो मस्त आ रहा है एकदम बेकरी का। हाँ देखो, ये croissant, chocolate, cappuccino, इनका हैंडमेड है, ठीक है। एंड दिस इज माई कोल्ड कॉफी। ऑल्दो दे हैव गिवन अ प्लास्टिक स्ट्रॉ व्हिच इज नॉट नाइस, बट क्या कर सकते हैं। एंड दिस इज द कैफे, इट्स क्यूट। लेट्स डिग इन। पवन हैज आल्सो ऑर्डर्ड व्हाट हैव यू ऑर्डर्ड? कोई ब्रेकफास्ट था, English breakfast. And I have ordered a cheese garlic sandwich, cheese cream garlic sandwich. Wow, I look so pretty. यार ऐसे तो मैं पूरी टैन हो गई हूँ, लेकिन वीडियो में टैन नहीं लग रही हूँ। Here's our breakfast. This is my cream cheese garlic sandwich. पवन का बटर टोस्ट और इसका भरपूर टमाटो केचप, चिली सॉस, सॉल्ट पेपर। थैंक यू। अब पवन खाएगा। पवन खुश है। सोता खाना देख के पवन खुश है। कैसा लग रहा है तुम्हें? यही चाहिए ना तुम्हें रोज़ ऑफिस से पहले। मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे एक ऑरेंज जूस चाहिए, इसे हॉलीवुड वाइफ्स की तरह। चलो भाई, खाना अच्छा है। थैंक यू, बाय। बीच का एक्सेस किधर से है? आप बीच में वॉकिंग या बाइक? बाइक है तो इधर इस तरह में, लेकिन पार्किंग नहीं है सर इधर। अब यहाँ से जाके लेफ्ट लेना पड़ेगा मेन गेट पे। तो हम लोग जर्मन बेकरी के साइड से ही शॉर्टकट लगा के जा रहे हैं। देखते हैं यहाँ से है कि नहीं कुछ जाने का। जा पाएंगे इधर से? बोला तो मैप देख लो ना, दिखा रहा है कि नहीं बगल में। यही होगा, वो आगे से होगा जंगल से। कीचड़ है। हाँ कीचड़ इधर किधर नहीं है। शॉर्टकट के चक्कर में हम लोग कहीं यहाँ पे तो नहीं है। बीच का एक्सेस है इधर से। इधर से बीच जा सकते हैं, स्ट्रेट टर्न टू राइट। 2,000 years later. Oh.
मतलब जा नहीं सकते वैसे। जा सकते हैं, जाने के लिए ही है। ओह ब्रेड। वाह, चलो आ जाओ, चलो शो मी द वे। दिस इज लाइक आवर ओन प्राइवेट बीच, नो वन इज हियर। किसी का एक अकेला जूता है, आई डोंट नो वेयर ही इज। किसी का और एक अकेला जूता है। क्या लोग यहाँ आके डूब जा रहे हैं क्या? वो इट्स अ डेंजरस साइन ऑल्सो। स्विमिंग नहीं कर सकते और मुझे आता भी नहीं है। डॉगी कम। My Jogo! So cute. Doggy, you're not scared, huh? ये doggy, रुको चप्पल खोल के आता है। ये पुचू। We are going back now. बटरफ्लाई बीच तो हम लोग नहीं जा पाए क्योंकि वेव्स काफ़ी हाई थे और कोई भी बोट वाला। चलो चलते देखते हैं कैसे होगा। We need to cross the huge puddle. German bakery. इसके जस्ट पीछे से हमने बीच एक्सेस किया, as you all saw. Now I think we'll have some juice or something and then go. रुको. मजेदार है। We are here back at German bakery to have some juice and some cold drink because we are tired and dehydrated. थोड़ा रुक जाओ बाबू, ये लोग को क्रॉस करने दो। हमको अगर सींग लग गया तो देखना। तो बेटो ये लोग को क्रॉस करने दो। ये देखिए our खटारा has become एकदम सितारा working like बच गया मेरा GoPro। We reached our resort. कितना सुंदर व्यू है यार रिजॉर्ट का। जस्ट लुक एट इट। मेरे पैर में एक कंकड़ घुस गया है, शायद पैर में घुसा है कि चप्पल में घुसा है, समझ में नहीं है। चप्पल में घुस गया है। कैन यू सी दिस कंकड़ इज इनसाइड माय चप्पल। ओह माय गॉड, फक, इट्स अ कील। शिट, घर जाके करती हूँ ठीक, और ये मैनेज करना पड़ेगा। पानी इन्होंने रख दिया है। And with this, I end the part 1 of our South Goa vlogs. If you like this video, then please like, share and subscribe, and we'll see you soon in our next vlog.
टू वॉच द सनसेट जो बिल्कुल नहीं होने वाला है. Most beautiful sunset.